असलम राजा जी आपकी फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो अपना नाम लिखकर कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए सुनाते हैं इस रिंगटोन को। असलम राजा आप कहाँ हैं, आपका ध्यान कहाँ है, आपका फ़ोन आया है, कोई आपसे बात करना चाहता है, बेहद ही ज़रूरी फ़ोन आया है। असलम जी क्या आप सुन पा रहे हैं? अगर हाँ तो जल्दी से दौड़ कर आएँ और अपना फ़ोन रिसीव करें। असलम राजा प्लीज़ पिक द कॉल।